पूरी दुनिया की 20% ऑक्सीजन देने वाला अमेज़न जंगल करीब 2 हफ्ते से जल रहा है। दक्षिण अमेरिका के ब्राजील में मौजूद दुनिया का सबसे बड़ा वर्षावन और दुनिया के फेफड़े के नाम से प्रसिद्ध इस जंगल में आग बुझने का नाम ही नहीं ले रही है। इस साल यहाँ पर आग लगने की कई घटनाएं सामने आई, लेकिन अभी जो आग लगी है उससे तबाही का मंजर और भयावह होता जा रहा है। इस आग की वजह से आसपास अंधेरा छा गया है। इन जगहों पर लगी आग से ब्राजील का 2700 किमी क्षेत्र प्रभावित हुआ है। पूरी दुनिया से लोग सोशल साइट्स पर यह फोटो और वीडियो शेयर कर रहे हैं। साथ ही सरकारों से इसे ठीक करने की अपील भी की जा रही है। ब्राजील के स्थानीय लोग मीडिया से नाराज हैं क्योंकि उनके मुताबिक ये आग अगस्त के पहले हफ्ते में ही लग गई थी, लेकिन इंटरनेशनल मीडिया ने इस खबर को कोई अहमियत नहीं दी।